हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का भी टाइपिंग कीबोर्ड ठीक से काम नहीं करता है या बहुत ही ज़्यादा हैंग कर रहा है, जिससे आपको टाइपिंग करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको इसका सॉल्यूशन बताऊंगा। अगर आपके सामने कभी ऐसी प्रॉब्लम आए तो आप खुद से उसको ठीक कर लोगे, जिसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको इसका सॉल्यूशन बताते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको ऐसे ही टेक्निकल और अर्निंग रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहेंगे। सब्सक्राइब करने के बाद जो रेड कलर का बटन, इस पर क्लिक करके सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करिए और इस वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको जो है आपने प्ले स्टोर पर आना है। जैसे आप प्ले स्टोर पर जाते हैं, इसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है जीबोर्ड। देख लीजिए, मेरा भी जो है अभी फ़िलहाल जो है मेरा टाइपिंग कीबोर्ड बहुत ही स्लो काम कर रहा है। तो जैसे ही आप कीबोर्ड को सर्च करते हो तो आप इसको देख लेना। सबसे पहले अगर इसको आपने अपडेट नहीं किया है तो अपडेट कर लेना। मेरा ये तो अप टू डेट है। दोस्तों, इसका पहला सॉल्यूशन ये है कि आपको इस ऐप को जो है अपडेट रखना है। उसके बाद आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग में। मैं जो आपको रियलमी के मोबाइल में बता रहा हूँ, आपका जो भी मोबाइल हो आप उसमें जाने के बाद सेटिंग एप्लीकेशन में जाइए। सेटिंग एप्लीकेशन में जाने के बाद आपको एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे जाना है। रियलमी में आपको ऐप मैनेजमेंट के नाम से ये देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको ऐप लिस्ट मिलेगी। उस ऐप लिस्ट में आपको जो है जीबोर्ड जो है आपका सर्च कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर सर्च करते हैं। देखिए, जीबोर्ड हमारा ये आ गया है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, यहाँ से आपको जो है एक दो काम करने हैं, जिसके बाद आपका जो है जीबोर्ड जो है अच्छे से काम करेगा। तो पहला तो ये जो यहाँ पर आपको फोर्स जो है इसका स्टॉप कर देना है। इसको करने के बाद आपका दूसरा जो स्टेप है वो यहाँ पर आपको जो नीचे स्टोरेज देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ से जो है क्लियर कैची और क्लियर ऑल डाटा पर इसको जो है क्लिक करके क्लियर कर देना है। इससे क्या है, आपके जो कीबोर्ड में जो भी डाटा स्टोर था वो सब जो है डिलीट हो जाएगा। उसके बाद आपका कीबोर्ड पहले की तरह अच्छे से काम करने लगेगा। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे ही हमने जो है वो 2 स्टेप कंप्लीट किए तो उसके बाद हमारा कीबोर्ड जो है बिल्कुल फास्ट यहाँ पर काम कर रहा है। तो आप भी ये काम कर सकते हैं अगर आपके सामने ऐसी प्रॉब्लम आए। तो उम्मीद करते हैं आपको जो वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।